स्नोरिंग हमिंगबर्ड बड़ा ही अद्भुत पक्षी है। इसके पास उड़ने की अद्भुत क्षमता होती है। आराम करने के दौरान ये पक्षी ऐसे आवाज निकालता है जैसे कि खर्राटे मार रहा हो। नमस्कार, डिश ऑनलाइन में आपका स्वागत है। स्नोरिंग हमिंगबर्ड हवा में कलाबाजियां करने के लिए जाना जाता है। ये पक्षी हवा में आगे पीछे सीधा और उल्टा अपसाइड डाउन भी उड़ सकता है। साथ ही इनको हवा में उल्टे लटके हुए भी देखा जा सकता है। इतना ही नहीं, ये पक्षी इंसानों की तरह खर्राटे मारते हैं। अब इसी पक्षी का एक वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम @RorySeason ने इस वीडियो को पोस्ट किया है, जिसके कैप्शन में बताया गया है कि हमिंगबर्ड्स रात में आराम करने के दौरान ये पक्षी आवाजें करते हैं जो हमिंगबर्ड के खर्राटे जैसी लगती है। ऐसा ये पक्षी अपनी ऊर्जा को बचाने के लिए करता है। आराम करने या सोने के दौरान ये पक्षी ऐसी आवाज निकालता है जिसे सुनकर ऐसा लगता है कि जैसे ये खर्राटे ले रहा है। सुस्ती के दौरान हमिंगबर्ड अपनी हृदय गति और बॉडी टेम्परेचर कम कर लेता है। इस दौरान ये पक्षी गहरी सांस लेता है, जिसकी वजह से ऊंची ऊंची आवाजें निकलती हैं। स्नोरिंग हमिंगबर्ड के पास अद्भुत उड़ान क्षमता होती है। यह एक ऐसा पक्षी है जो लंबे समय तक हवा में मंडरा सकते हैं। ये पीछे बैकवर्ड्स और उल्टा भी उड़ सकते हैं। उड़ान के दौरान ये तेजी से अपनी दिशा बदल सकता है। ऐसा यह अपने अनोखे पंखों की वजह से कर पाता है, जिन्हें वो सभी दिशाओं में 180 डिग्री तक घुमा सकता है। ये पक्षी एक सेकंड में 20 से 80 बार भी अपने पंखों को फड़फड़ा सकता है, इसलिए इन पक्षियों को हवाई कलाबाज माना जाता है। हमिंगबर्ड भी उल्टा सोते हैं, जिस कारण इन्हें हमिंगबर्ड टॉपर भी कहा जाता है। इसके पंख चमकीले रंगों के होते हैं और नर अक्सर मादाओं की तुलना में अधिक रंगीन होते हैं। वायरल वीडियो में आप देख सकते हैं कि स्नोरिंग हमिंगबर्ड हरे और पीले चमकीले रंग का दिखाई देता है। इसकी चोंच काले रंग की लेकिन लंबी होती है।